दोस्तों ये वीडियो जहां पर आप देख सकते हैं कि सैलाब ने किस तरह तबाही मचाई है, इस वीडियो को देख करके जहां पर अफसोस होता है वहीं पर ये बात भी समझ में आती है कि दुनिया वाले चाहे जितनी भी तरक्की कर ले, लोग चाहे जितना बड़ा घर बना ले, लेकिन इन सारी चीजों को एक दिन फना होना है। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें इस तरह के आफात और मुसीबत से हिफाजत फरमाए, और जो लोग इस दुनिया को ही सब कुछ समझते हैं ऐसे लोगों के लिए ये एक इबरत है कि दुनिया के अंदर में जितना भी कुछ है सब कुछ एक दिन खत्म होने वाला है।